दोस्तों आज हम आपको बताएंगे विक्स एक्शन 500 के बारे में। अगर आपको भी कोल्ड हो रहा है या आपका गला ख़राब हो रहा है तो आप विक्स एक्शन 500 एडवांस का यूज़ कर सकते हैं। इसमें पैरासीटामोल और फेनिलेफ्रिन कैफीन वगैरह होता है जो आपको कोल्ड को जल्द आराम देता है। विक्स एक्शन 500 का यूज़ हम 2 टाइम कर सकते हैं, दिन में 2 बार या दिन में 1 बार। बहुत जल्द रिलीफ देता है।